एक रेलवे ट्रैक पर एक बच्चा खेलते खेलते गिर गया। पास में बैठी एक सफेद बिल्ली तुरंत दौड़ी और बच्चे की शर्ट अपने दांतों से पकड़कर खींचने लगी। तभी एक आदमी ने यह देखा और दौड़ो। अगर यहाँ तक वीडियो देख ली है, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो। कर बच्चे को उठा लिया। कुछ ही सेकंड बाद तेज रफ्तार ट्रेन वहां से गुजरी। अगर वह बिल्ली ना होती तो हादसा हो सकता था। बच्चा और उसके माता पिता रोते हुए उस बिल्ली को गले लगाने लगे।